विमल 35, ये कौन सी एक्सरसाइज में 35 आई है? प्रखर 48, बहुत ही खुश हैं, 100% एक्यूरेसी के लगभग बराबर। और रिपीट करते रहिएगा। अरुण जी, आपके लिए केवल एक ही टिप्स है, आई सैल्यूट 100% एक्यूरेसी को। अद्भुत हैं ये लोग, बिल्कुल आप भी अचीव कर सकते हैं। आराम आराम से टाइपिंग करिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप भी लाओगे। 53 प्रमोद जी की आई है, 96 एक्यूरेसी। गजब एक्यूरेसी, 95, 96, 97 जो ला रहे हैं ना। रविंद्र जी, एक्चुअली यहाँ पर 4 से 5 लोग एक्स सर्विसमैन हैं। पंकज जी हैं, प्रमोद जी हैं, सत्या जी, रविंद्र जी और अंकित जी। ये 4-5 लोग हैं जो एक्स सर्विसमैन हैं और सभी 40+ हैं टाइपिंग में। और सबसे अच्छा, और एक राजकुमार जी जिन्हें मैं मिस कर गया, उनकी इंग्लिश में बहुत ही गजब की स्पीड है। शायद ही ऐसा कोई एक्स सर्विसमैन होगा जिसकी स्पीड 40 से नीचे होगी। ठीक, सारे एक्स सर्विसमैन 40+ वाले हैं यहाँ पर। जल्दी से स्पीड गेन करिएगा। हिंदी की एक्सरसाइज 46 करनी है। गुड इवनिंग आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम, प्रशांत यादव। तो स्पीड में क्या हालचाल है ये बताइएगा। राहुल जी, टेलीग्राम चैनल पर आप डिस्कशन कर लीजिएगा प्लीज़। अभी एक्चुअली टाइपिंग में लाइव में फिर डिस्टर्बेंस होता है, सभी कंटिन्यू नहीं कर पाते फोकस। आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइएगा, उस पर डिस्कशन ग्रुप भी ऐड में आपको ऐड कर देंगे। मेरी है कम सर, बिल्कुल। आप अभी अभी ज्वाइन हुए हैं, अभी आप स्टार्ट कर रहे हो, तो स्टार्टिंग फेज़ कहूँगा। अगर 1 महीने का टाइम हो जाएगा तो 1 महीने में आप भी स्पीड करीबन 35+ रखने लगोगे। और मेरा आपसे कहना है, आपके मार्क्स कितने थे? और मेरा ये कहना है, आप अगर हिंदी पर ज़्यादा फोकस करें, हिंदी को ये भी प्रायोरिटी पर लेकर चलें, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। आपके मार्क्स कितने एक बार शेयर करिएगा। मतलब राजकुमार जी, सबसे अच्छी स्पीड 67, 95, 15 रॉन्ग की है। सर इंग्लिश में 45 टच कर रहा हूँ, बट हिंदी 35 होते ऊपर एक्सरसाइज नहीं जा रही है, इजी एक्सरसाइज में ही जा रही है। तो जो टफ हो उसको रिपीट करा करो, बस यही मेरा फॉर्मूला है, कह लो एक तरह से गुरु मंत्र कह लो, जो भी कहना हो आप कह लो। ठीक, गुड इवनिंग कृष्णा जी, जल्दी से। चलिए कोई बात नहीं, तो टाइपिंग पर फोकस करिए और मेरे हिसाब से आप हिंदी पर ज़्यादा फोकस करें। ठीक, आप हिंदी पर ज़्यादा फोकस करें और हिंदी की स्पीड अच्छी कर लो अपनी आप। हिंदी 35+ कर लो। और अगर आपके मार्क्स अगर 100 के आसपास या 80+ भी हुए, 90 के आसपास, क्योंकि पिछली बार कट ऑफ गई थी 58 गई थी फाइनल कट ऑफ, तो और वैकेंसी ज़्यादा थी, 5% का रिजर्वेशन भी रहता है आप लोग के लिए। तो चांसेस ये मान के चलिए कि हो जाना चाहिए अगर आपका रहेगा। पर ये है, इस बार एक्स सर्विसमैन कोई टाइपिंग में वैसे फेल नहीं होगा। चलिए एक्सरसाइज जल्दी से स्टार्ट करिए प्लीज़, सभी लोग एक्सरसाइज स्टार्ट करिए, फिर बाद में डिस्कशन कर लेंगे। 46 हिंदी की, इंग्लिश 40, बैक 55, एक्यूरेसी बहुत ही अच्छा। क्या नाम अमित जी? संदीप जी लिख रहे हैं SC मार्क्स 100। मेन ये ना, नॉर्मलाइजेशन इतना ज़्यादा वेरी करेगा कि आप लोग, कई लोग को तो ये लगेगा कि मतलब टाइपिंग उन्होंने छोड़ दी थी, और उनका जब रिज़ल्ट आया कि आपको टाइपिंग के लिए बुलाया गया, तब वो परेशान हुए, अरे मैंने तो सोचा भी नहीं था मेरी टाइपिंग होगी। तो ये चीज़ गड़बड़ है। और आज मेरे पास एक मैसेज भी आया था, पता नहीं अपने टेलीग्राम चैनल के थ्रू ही जुड़े हुए हैं, तो वो बता रहे थे कि उनका इलाहाबाद हाईकोर्ट में हो गया। अब इलाहाबाद हाईकोर्ट में कौन सी पोस्ट पे उनसे पूछा था, उन्होंने बताया नहीं।
तो ऐसे जो भी लोग हैं, मैं बार बार एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ, वैसे तो